ये ड्राइवर अपनी मालकिन को घर के किचन में अकेली देखकर इनके कमर पर हाथ फेरने लगता है तो मालकिन बहुत गुस्सा होकर बोलने लगती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की। तब ड्राइवर कहता है, अरे भाभी जी आप काहे गुस्सा हो रही है, बस मुझे अपना 1 घंटा दे दीजिए, जिसके बदले में अंकुबाइन मैं आपको पूरे 1 लाख रुपए देने के लिए तैयार हूँ। इस पर मालकिन इसको काम से निकालने और पति को इसकी हरकत बताने की धमकी देने लगती है, लेकिन फिर भी ड्राइवर नहीं मानता है और 1 घंटे के पूरे 1 लाख रुपए देने को तैयार हो जाता है, जिसे देखकर मालकिन के मन में लालच आ जाती है। बेटे, अगर तूने इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब किया तो मैं तेरी जीवन धन दौलत और खुशियों से भर दूंगी। बस कमेंट में तुझे अपना नाम लिखना है। अब इसका पति पूछता है कि हमने ड्राइवर के हाथों जो लाख रुपए भेजे थे क्या वह तुम्हें मिल गए। तब लड़की सोचती है कि मतलब कमीना ने मेरे ही पैसे से मुझे ही इस्तेमाल कर